वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही आम प्रॉब्लम स्नोरिंग यानी कि खर्राटे के बारे में। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो न सिर्फ आपको परेशान करती है बल्कि आपके पार्टनर को भी परेशान करती है, कई बार आपके परिवार को भी परेशान करती है और इसके कारण आपको कई बार शर्मिंदगी भी उठानी पड़ती है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि हर 5 में से एक व्यक्ति इस प्रॉब्लम से पीड़ित है। अब जान लेते हैं कि इसका कारण क्या होता है। देखिए, इसका मुख्य जो कारण है वो है आपके श्वसन मार्ग का संकीर्ण होना। श्वसन मार्ग क्या होता है? हम सांस जहाँ से लेते हैं, जो नली जा रही है, ये नाक से लेकर फिर मुंह और फिर गले तक। तो जैसे नाक में इसके नैरो होने का मुख्य कारण क्या होता है? या तो कफ नाक में जम गया हो, या कोई इन्फेक्शन हो गया हो, और या फिर ये जो नाक की हड्डी होती है ये अगर बढ़ जाए तो भी ये जो हमारी नाक की नली है वो संकीर्ण हो जाती है और खर्राटे आने लगते हैं। सिमिलर गले की नली में भी अगर ये संकीर्ण हो जाती है तो क्या होता है कि जब हम सांस लेते हैं तो जो हमारे टिश्यूज हैं उनमें कंपन पैदा होता है, जिसके कारण कि खर्राटे आते हैं। खर्राटे आने का दूसरा मुख्य कारण है मोटापा। देखिए, अगर आप ओवरवेट हैं तो आपको ये देखा गया है कि खर्राटे आने की समस्या बहुत ज़्यादा रहती है। इसके लिए क्या करना है? आप सिर्फ अगर 10% भी अपना वजन कम कर लेंगे तो आपको खर्राटे आने की समस्या से काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाता है। तो इसके लिए क्या करें आप? हमने एक सीरीज़ की है लूज वेट इन 90 डेज, वो एपिसोड देखें आप, उसकी रेमेडीज फॉलो करें, अपना वजन कम करें और खर्राटों से मुक्ति पाएं। तीसरा जो मुख्य कारण है वो है नशा। अगर आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो बढ़ जाता है और खर्राटे आने की समस्या काफ़ी बढ़ जाती है। तो अल्कोहल का सेवन आपको नहीं करना चाहिए, और अगर आप कर ही रहे हैं तो सोने से 2 घंटे पहले ही उसका सेवन बंद कर देना बहुत ज़रूरी है। स्मोकिंग अगर आप करते हैं तो आपको बंद करनी पड़ेगी, क्योंकि स्मोकिंग और खर्राटे का बहुत ज़्यादा लेना देना होता है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनको स्नोरिंग की प्रॉब्लम आ ही जाती है, आज नहीं तो कल। तीसरा जो मुख्य कारण है स्नोरिंग का वो है ब्लड प्रेशर। अगर आपका ब्लड प्रेशर लगातार 120/80 से ज़्यादा रहता है तो भी आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम ज़्यादा होने की संभावना बढ़ी रहती है। तो या तो आप किसी डॉक्टर को दिखाकर ब्लड प्रेशर की दवा ले लें, या फिर ब्लड प्रेशर के लिए हमने एपिसोड किए हुए हैं, बड़ी अच्छी रेमेडीज़ हैं उसकी। अगर आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा ही बढ़ा हुआ है तो वो एपिसोड आप देखें और रेमेडीज़ को फॉलो करें, अपना ब्लड प्रेशर एकदम कंट्रोल में रखें, और आप देखेंगे कि ये जो आपकी खर्राटे की प्रॉब्लम है इसमें आपको आराम आने लगेगा। अब आती है बात रेमेडी की। देखिए, रेमेडी के लिए आपको क्या करना है? सोते समय 1 चम्मच ऑलिव ऑयल लेना है। ये एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट की तरह काम करता है। 1 चम्मच ऑलिव ऑयल में 1/4 चम्मच आपको हल्दी मिलानी है। हल्दी जो है एंटीसेप्टिक है, एंटीबायोटिक है, एंटीबैक्टीरियल है। तो किसी भी बैक्टीरिया के कारण भी अगर इन्फेक्शन होगा तो उसमें भी हल्दी बहुत लाभदायक है। और साथ ही एक और एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक एजेंट है, वो है शहद। तो आपको क्या करना है? 1 चम्मच ऑलिव ऑयल, 1/4 चम्मच इसमें आपको मिला लेनी है हल्दी, और 1 चम्मच मिला लेना है शहद। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें और सोते समय इसको आप मुंह में रख लें और इसको धीरे धीरे गले से नीचे उतरने दें। और आप देखेंगे कि रात में सोते समय कुछ दिनों के अंदर आपको जो स्नोरिंग की प्रॉब्लम है उसमें रिलीफ आने लगेगा। इसी तरह से गर्म पानी ले लें, 1 गिलास गर्म पानी ले लें और उसमें 1 चम्मच इलायची का पाउडर मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स कर सोने से आधा घंटे पहले इस पानी का आप सेवन करें तो भी आपको जो स्नोरिंग की प्रॉब्लम है उसमें रिलीफ आने लगेगा। कुछ प्राणायाम करने से स्नोरिंग में बहुत रिलीफ आता है। वो कौन से प्राणायाम है, और साथ ही कुछ बहुत अच्छी और इफेक्टिव रेमेडीज, ये सब मैं आपको बताऊंगा अगले एपिसोड में। फिलहाल के लिए हमारी कामना यही है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, हमसे मिलते रहें। हमसे मिलने के लिए क्या करना है? इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों को बोलें इस चैनल को सब्सक्राइब करें, घर बैठे स्वास्थ्य लाभ पाएं और हमारे मकसद में हमारा साथ दें। हमारा मकसद है ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर बैठे ही स्वास्थ्य लाभ पाएं। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियोज़ को शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।